तो बहुत लोग जो है अपसेट है कि इस मंथ बहुत लोगों को जो है, बहुत सारे क्रिएटर्स को विशलिंग जो लोग भी करते हैं उनको जो है पे आउट नहीं हुआ है। तो ये इसी वजह से है क्योंकि ब्रांड्स ने जो है विशलिंग को मतलब 30 डेज के अंदर वो लोग डेटा नहीं बेच पा रहे, जिसकी वजह से ब्रांड्स क्रिएटर्स को जो है अब तक अपने पॉकेट से पे कर रहे थे, लेकिन अब से जो है 60 डेज के बाद वो पे आउट हमें रिसीव होगा, जो कि है जून 10। तो आप लोग जून 10 तक वेट कर लीजिए। आई थिंक कि तब तक सबको पे आउट हो जाएगा। एंड ये लास्ट मंथ का और इस मंथ का, दोनों मंथ का पे